ये हड्डी से मांस को अलग करते हुए तो इसमें ये भी उठ जाता है। और भी थोड़े कपड़े पहना ना, यहाँ भी पकड़ के यहाँ से भी आवाज़ यहाँ पे कैसे मापने हैं सर डिस्प्ले पर? ये तो देखो एक मिनट ये बताओ सर, ये जो ये है ये अंगूठा ये आएगा यहाँ पर अंगूठा लगा देखोगा ना किसी के भी स्टैटिक वाला पॉइंट नहीं है, यहाँ पर नीडल भी लगा देना है। उसके अलावा एक होगा सर अचानक मेडिकल मूव करो, टांगों को पेट को लगाओ, जब इसका पता लगता है कि प्लेट कैसे टांगों को पेट को लगाओ सर, ये दोनों पैर मोड़ो ना, दोनों आगे मोड़ो, दोनों मोड़। ये जो सर कह रहे हैं ना जो ये सब सूखा हुआ जो भाग है ये पेन ये वो जो बता रहे हैं ना सर, एक ये होता है उसको ये जो बता रहे हैं, क्योंकि जब इधर होगी ना तो यहाँ से ये आया उसका सेंटर ये आएगा, जैसे इसका सेंटर लेंगे ना, इसका सेंटर लेंगे तो ये आएगा यहाँ पर आता है। हाँ ये क्या करना होगा, यहाँ पर कुछ करना और इसको थोड़ा सा रोटेट। बस अगर आपको वो करना है ये है ये पेन एक बार मैं इसको स्टॉप करता हूँ।